सुबह नहाकर निकली ही थी कि एकदम से क्रेविंग्स ने अटैक कर दिया। फ्रिज बिल्कुल खाली और आज कुक भैया भी नहीं आए थे। तो क्या, ब्लिंकिट खोला और फ्रेश वेजीज ऑर्डर कर ली। वेजीज आई, चॉप किया और फ्रिज से निकाला सारा जुगाड़ू सामान। सबसे पहले लगाई पिज्ज़ा सॉस, फिर लाइफ की तरह थोड़ा स्पाइस ऐड करते हुए शेजवान भी लगा लिया। उसके बाद अनियन और कैप्सिकम को जमाया फुल रिस्पेक्ट के साथ, थोड़ा मैगी मसाला और फिर मेरी टॉक्सिक लव चीज़ भी डाल दी। अनहेल्दी थोड़ा तो चलता है यार। सैंडविच ग्रिल नहीं था तो फ्राइंग पैन से ही काम चला लिया। सैंडविच रेडी था पर मेरी मल्टीटास्किंग से हाथ भी थोड़ा टोस्ट हो गया। पर जब टेस्ट किया तो पेन गया साइड में, सैंडविच फुल पैसा वसूल।